Good morning everyone, welcome to this video. In this video, today I will explain you your new chapter, your new unit 6, lesson number 12, Curly Locks and the Three Bears. First, remember one thing students, this homework will be submitted. Ye homework aapko submit karna hai. On it given date, worksheet के नीचे जो date given होती है उसमें आपको ये आपका homework submit करना है. Now come to our worksheet. Unit number 6, lesson number 12, Curly Locks and the Three Bears. This is very interesting story, okay? Now open your books everyone if you have. Open the page number 96, okay? Curly Locks and the Three Bears. This is a story of a girl, जिसमें कि girl के hairs कैसे होते हैं curly. ठीक है, देखो ये girl का photo है और इसकी जो hairs है, इसकी जो बाल है वो कैसे हैं curly हैं. That's why इस girl का name क्या है, Curly Locks. Okay? Now, first we read the lesson. You also read with us. मेरे साथ साथ read करोगे आप भी. First line मैं read करूँगी. After that आप लोग read करोगे. Once there was a girl with curly hair. Her name was Curly Locks. Okay? यहाँ पे हम new जो words है हमारे उनको underline करते हुए चलेंगे. First new words जो है हमारा क्या है, curly. After that curly locks. Okay? One day she went into the forest near her house. She saw a cottage. Cottage is also our new word. So we read it again. Cottage. Is anybody in? She asked. There was nobody. Nobody is also our new word. So underline it. The bear family lived in the cottage. They had gone for a walk. Curly Locks went in. She wanted to see who lived there. Our next new word is wanted. After that, she saw three balls of porridge on the table. Our next new word is porridge. There was a big ball of Papa Bear, a middle-sized ball for Mama Bear, and a teeny little ball for Baby Bear. Curly Locks was hungry. She ate the porridge from the big bowl. Our next new word is bowl. Bowl means katori. Okay? एक deep dish होती है हमारे पास जो गहरी होती है. आप लोगों के घर पर भी होगी जिसमें आप लोग vegetables या फिर आपकी दाल वगैरह खाते हो तो वो bowl होता है. Okay? It was very hot. She ate from the middle size ball. It was too cold. She ate from the teeny little bowl. It was just right. Curly Locks ate up all the porridge. Then she went to the bedroom. There was a big bed for Papa Bear, a middle-sized bed for Mama Bear, and a teeny little bed for Baby Bear. The big bed was very hard. The middle, our next new word is middle. Size bed was too soft, but the teeny little bed was just right. Curly Locks fell asleep in the teeny bed. The bear family came back. Somebody ate my porridge, shouted Papa Bear in his big gruff voice. Gruff क्या होता है, गुस्से वाली आवाज़ से. Somebody ate my porridge too, said
Mama Bear, somebody finished all my paradise, said Baby Bear in his teeny little voice. The bear family went to the bedroom. Our next new word is bedroom. Somebody slept in my bed, shouted Papa Bear in his big gruff voice. Again, gruff voice, गुस्से वाली आवाज से. Our next new word is shouted. Somebody slept in my bed too, said Mama Bear. Somebody sleeping in my bed, said Baby Bear in his teeny little voice. Sleeping is our next new word. Curly Locks woke up. She showed the three bears. She jumped down and ran out of the cottage as fast as she could. Now students, हमने ये chapter read कर लिया है. After that, अब इसके बाद मैं आपको इसका हिंदी explanation देती हूँ. Okay? Listen carefully everyone. Now वापस से हम अपने first page में आ जाएंगे. अभी हमने ये पूरा chapter read किया है. इसकी अब मैं जो एक एक लाइन आपको रीड करवाऊंगी, आप अपने फिंगर से उस लाइन को देखोगे और उसको हिंदी एक्सप्लेनेशन समझोगे. ओके, अगेन आई एम रीड द चैप्टर विद अवर हिंदी एक्सप्लेनेशन. वंस देयर वाज अ लिटिल गर्ल विद कर्ली हेयर. एक बार एक लड़की थी जिसके हेयर्स कैसे थे, कर्ली थे. देखो पिक्चर में भी मैंने आपको दिखाया था कि गर्ल है और उसके हेयर्स कैसे हैं, कर्ली हैं. Her name was Curly Locks. उसका नेम क्या था, Curly Locks. One day she went into the forest near her house. एक दिन वो अपने घर के बगल में एक जंगल में चली गई. घर के पास उसके एक जंगल था और वो वहाँ चली गई. She saw a cottage. वहाँ पर उसने एक cottage देखा. Cottage क्या होता है, छोटा सा घर, small house. Is anybody in? She asked. उसने बाहर डोर से पूछा, क्या यहाँ पर कोई रहता है. There was nobody, क्योंकि वहाँ पे कोई था ही नहीं. The bear family lived in the cottage, but जो bear family, एक bear family थी. bear कौन होता है, भालू. भालू की family, भालू का परिवार उस cottage में रहता था. But at the time they had gone for a walk. But उस टाइम पर वो कहाँ गए हुए थे, वॉक पे गए हुए थे, घूमने गए हुए थे. ओके, Curly Locks went in. Curly Lock अंदर चली जाती है घर के. She wanted to see who lived there. क्योंकि वो चाहती थी देखना कि उस घर पे कौन रहता है, उस कॉटेज में कौन रहता है, वो वहाँ पर देखना चाहती थी. That's why वो अंदर चली गई. She saw three bowls of porridge. उसने वहाँ पे खाने के तीन बाउल्स देखे, कटोरी जिसको हम नाम देते हैं. ओके, उसने तीन कटोरियाँ वहाँ पर खाने की देखी. ऑन द टेबल, टेबल के ऊपर देखी. देयर वॉज अ बिग बाउल फॉर पापा बियर, जिसमें कि एक बड़ा बाउल था, बहुत बड़ा बाउल था, जो कि पापा बियर के लिए था. अ मिडिल साइज बाउल, और एक मिडिल था, ठीक है, ना ही ज़्यादा. मिडिल क्या होता है, जो ना ही ज़्यादा बड़ा होता है और ना ही ज़्यादा छोटा होता है, वो किसका था, मम्मा बियर का था. एंड अ टीनी लिटिल बाउल, और एक टीनी लिटिल बहुत छोटा सा बाउल रखा था, जो कि बेबी बियर का था. Curly Locks was hungry. Curly Lock को बहुत भूख लगी थी. She ate the paradise from the big bowl. अब वो बड़े वाले बाउल से पैराडाइज खाती है. It was very hot. वो तो बहुत गर्म है, गर्म था वो बहुत, ठीक है. तो वो जब वो खाती है, थोड़ा सा टेस्ट करती है, तो वो बहुत गर्म होता है. She ate from the middle size bowl. अब वो मिडिल वाले साइज, जो बीच वाला बाउल था, जो कि ना ही बड़ा था ना ही छोटा था, उस वाले बाउल से खाती है. इट वॉज टू कोल्ड, जो कि बहुत ही ठंडा होता है. सी एट फ्रॉम द टीनी लिटिल बाउल, अब वो टीनी लिटिल बाउल से खाती है. वॉज जस्ट राइट, जो टीनी लिटिल, इट वॉज जस्ट राइट, वो उसके लिए क्या होता है, बिल्कुल सही होता है, राइट होता है. ओके, वो ना ही ज़्यादा गर्म होता है ना ही ज़्यादा ठंडा होता है. Curly Locks ate up all the paradise, वो सारा paradise खा जाती है. देन She went to the bedroom. अब वो कहाँ चली जाती है, और अंदर जा कर के बेडरूम में चली जाती है. There was a big bed for Papa Bear. वहाँ पे एक बड़ा सा बेड लगा था, जो किसका था, पापा बियर का.
अब मिडिल साइज बेड और एक मिडिल साइज बेड लगा था जो ना ही ज़्यादा बड़ा था और ना ही ज़्यादा छोटा था, वो किसका था, मम्मा बियर का। एंड अ टीनी लिटिल बेड और एक बहुत छोटा सा लिटिल बेड था, वो किसके लिए था, बेबी बियर के लिए। अब वो पहले क्या करती है, द बिग बेड वॉज वेरी, जो बड़ा वाला बेड होता है वो कैसा होता है, वॉज वेरी हार्ड, वो बहुत हार्ड होता है, कठोर होता है। एंड द मिडिल साइज बेड वॉज टू सॉफ्ट, और जो मिडिल साइज बेड होता है वो बहुत ही ज़्यादा कोमल होता है, सॉफ्ट होता है। बट लेकिन द टीनी लिटिल बेड, जो सबसे छोटा लिटिल बेड होता है वो क्या होता है, वॉज जस्ट राइट, उसके लिए बिल्कुल सही होता है, वो ना ही ज़्यादा हार्ड होता है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। कर्ली लॉक्स फेल एस्लिप एन टीनी लिटिल बेड, कर्ली लॉक्स वहाँ उस पर टीनी लिटिल बेड में जाकर के सो जाती है, क्योंकि वो उसके लिए बिल्कुल सही था। द बियर्स फैमिली केम बैक, अब बियर की जो फैमिली होती है वो वापस आ जाती है, घर आ जाती है, वापस वॉक करके घूम करके वो आ जाती है। Somebody ate my paradise, किसी ने मेरा paradise खाया है। Shouted, चिल्लाना, पापा ने चिल्लाया जोर से, बड़ी अपनी ग्रूफ आवाज़ में, गुस्से की आवाज़ में, कि किसी ने मेरा paradise खा लिया। Somebody ate my paradise too, किसी ने मेरा भी खाया है, said मम्मा बियर, मम्मा बियर कहती है। Somebody finished all my paradise, किसी ने तो मेरा पूरा finish ही कर दिया, said बेबी बियर कहता है इन हिज टीनी लिटिल वॉइस, क्योंकि बेबी बियर बहुत छोटा सा था तो उसकी आवाज़ भी बहुत लिटिल होती है, टीनी लिटिल होती है, ठीक है। वॉइस मीन्स क्या होता है, आवाज़। वो अपनी टीनी लिटिल वॉइस से कहता है कि किसी ने मेरा तो पैराडाइज ख़त्म ही कर दिया है। द बियर फैमिली वेंट टू द बेडरूम, अब बियर की जो फैमिली होती है वो कहाँ चली जाती है, बेडरूम में चली जाती है अपने। समबडी स्लेप्ट इन माई बेड, कोई मेरे बेड में सोया था। Shouted अगेन, पापा बियर shouted करते हैं अपनी ग्रूफ आवाज़ में, अपनी गुस्से वाली आवाज़ में, बुरी आवाज़ में, ठीक है। Somebody slept in my bed too, कोई मेरे बेड में भी सोया है, said मम्मा बियर, मम्मा बियर बोलते कोई मेरे बेड में भी सोया था। Because of that बेटा, जब बेड लगा होता है तो हम जब बेड में बैठते हैं या फिर उसको टच करते हैं तो हल्का सा उसमें जो बेडशीट होता है वो हल्का सा ख़राब हो जाता है, तो उससे हमें पता चल जाता है कि कोई ना कोई यहाँ पे आया था। वैसे ही पापा बियर, मम्मा बियर, बेबी बियर तीनों को पता चल जाता है कि किसी ने बेड पे छुआ है। Somebody is sleeping in my bed, said बेबी बियर इन हिज टीनी लिटिल वॉइस, अब जो बेबी बियर है उसकी जो वॉइस थी वैसे ही बहुत टीनी लिटिल थी, तो वो क्या कहती है, क्या कहता है कि आप दोनों के बेड में तो कोई सोया था लेकिन मेरे बेड में तो सो रहा है कोई, ठीक है। अब उनकी आवाज़ सुनकर कर्ली लॉक्स वॉक अप, कर्ली लॉक्स उठ जाती है जल्दी से, क्योंकि उनकी जो आवाज़ें थी वो बहुत तेज़ थी, तो उनकी आवाज़ सुनकर के उसकी नींद खुल जाती है। शी शो द थ्री बियर्स, जैसे ही उसकी आँख खुलती है तो वो क्या देखती है, अपने आगे थ्री बियर्स को देखती है। सी जम्प डाउन, बेड से जल्दी से नीचे कूदती है एंड रन आउट, और बाहर की तरफ भागती है। ऑफ द कॉटेज, कॉटेज की साइड, वो कॉटेज में बाहर की साइड भागती है एज फास्ट एज सी कुड, जितनी जल्दी हो सके वो वहाँ से बाहर निकल जाती है। ओके स्टूडेंट्स, नाउ दिस इज द लेसन ऑफ कर्ली लॉक्स एंड द थ्री बियर्स। ओके, इसके न्यू वर्ड्स हम थोड़े से रीड कर लेते हैं। फर्स्ट इज कर्ली, सेकेंड इज कॉटेज, थर्ड इज बाउल, फोर्थ इज पैराडाइज एंड सिक्स्थ इज, सॉरी फिफ्थ इज हंग्री। ओके, नाउ कम बैक टू आवर वर्कशीट। नाउ स्टूडेंट्स, अब हम अपनी वर्कशीट में आएंगे। इसमें जो क्वेश्चन नंबर वन है वो मैंने आपको क्या दिया है, रीड द लेसन, जो कि अभी आपने मेरे साथ रीड किया है, इसके बाद भी आप इसको रीडिंग करोगे। ओके, क्वेश्चन नंबर टू इज अवर न्यू वर्ड्स। यहाँ पे मैंने कुछ न्यू वर्ड्स दिए हैं जो कि मैंने अभी सेम ये न्यू वर्ड्स आपको आपकी बुक में भी मार्क करवाए हैं, तो आप इनको रीड करोगे। नंबर वन इज कर्ली, नंबर टू इज कर्ली लॉक्स, नंबर थ्री इज कॉटेज, नंबर फोर इज नोबडी, नंबर फिफ्थ इज वांटेड, नंबर सिक्स इज पैराडाइज, नंबर सेवन इज बाउल, नंबर एट इज मिडिल, नंबर नाइन इज बेडरूम, नंबर टेन इज शाउटेड, नंबर इलेवन इज स्लिपिंग, नंबर ट्वेल्व इज जम्प्ड।
After that we started word meaning. Question number 3 is our word and meaning. One side up word likhenge and one side meaning likhenge. First word hai hamara curly. What is the meaning of curly? Arranged in curls or rolls. हमने देखा था जो कर्ली लॉक्स थे उसके हेयर्स कैसे थे, रोल थे, इस तरीके से रोल हुए रहते हैं गोल गोल कर्ली वे में. ओके, नंबर 2 इज कॉटेज, अ स्मॉल हाउस. जब हम रीड कर रहे थे कॉटेज, जब हमारे पास लेसन में आया था उसमें मैंने उस समय आपको बताया था कि कॉटेज क्या होता है, एक छोटा सा घर. नंबर 3 इज बाउल, बाउल भी मैंने आपको बताया था बाउल क्या होता है, अ राउंड डीप डिश, एक गोल गोल बोले तो एक गोल टाइप का और डीप गहरा डिश होता है बर्तन. ओके, नंबर 4 इज पोरिडिस, पोरिडिस क्या होता है, सीरियल्स बॉइल्ड इन वाटर, कुछ अनाज जो होता है वो पानी में उबाल दिया जाता है, खाना टाइप का उनका. ओके, नंबर 5 इज हंग्री, हंग्री क्या होता है बेटा, नीड फॉर फूड, जब खाने की हमें चाह होती है, हमें भूख लगी होती है. ओके, नंबर क्वेश्चन नंबर 4 मैंने दिया है आपको टेक द करेक्ट आंसर्स, ये आपको अपने आप करने हैं, अभी मैंने आपको लेसन एक्सप्लेन करवाया तो उसी के बेस पे ये बनाए गए हैं. ओके, नंबर 1 इज कर्ली लॉक एट द पोरिडिस फ्रॉम डैश साइज बॉल, किस साइज के बॉल से कर्ली लॉक पैराडाइज खा लेती है, बिग बॉल से खाती है, मिडिल बॉल से खाती है या टीनी लिटिल बॉल से खाती है वो. ठीक है, नंबर 2 इज द डैश साइज बेड वॉज टू सॉफ्ट, कौन सा साइज का जो बेड था वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट था, बिग साइज बेड सॉफ्ट था या टीनी लिटिल साइज बेड सॉफ्ट था या फिर मिडिल साइज बेड सॉफ्ट था. ओके, यू कैन टेक योर आंसर विद योर सेल्फ. नंबर 3 समबडी फिनिश्ड ऑल माई पोरोडेस सेड डैश बियर, कौन सा बियर कहता है कि किसी ने मेरा सारा पैराडाइज फिनिश कर दिया है, पापा बियर कहते हैं, मामा बियर कहती हैं या बेबी बियर कहते हैं. ओके, नंबर 4 इज शी सॉ डैश बाउल ऑफ पैराडाइज ऑन द टेबल, कितने बॉल्स देखती है वो पैराडाइज के टेबल पे, 2 बॉल्स देखती है, 3 बॉल्स देखती है या 4 बॉल्स देखती है. अभी बेटा मैंने आपको लेसन रीड करवाया है तो आपको अच्छे से पता है कि वो कितने बॉल्स पैराडाइज के टेबल पर देखती है. क्वेश्चन नंबर 5 फिल इन द ब्लैंक्स, सॉरी, नंबर 1 कर्ली लॉक्स हैड डैश हेयर, कर्ली लॉक्स के हेयर्स कैसे थे, कर्ली लॉक्स के हेयर्स कर्ली थे. नंबर 2 कर्ली लॉक्स फेल एस्लीप इन द डैश लिटिल बेड, कौन से लिटिल बेड में कर्ली लॉक्स सो जाती है, इट्स अ टीनी लिटिल बेड. नंबर 3 देयर वर 3 बाउल्स ऑफ डैश ऑन द टेबल, टेबल पे 3 बाउल्स क्या रखा था, पैराडाइज रखा था. नंबर 4 द मिडिल साइज बेड वॉज वेरी, जो मिडिल साइज बेड था वो कैसा था, वो बहुत सॉफ्ट था. ओके, आई होप यू हैव टू बी अंडरस्टूड दिस वर्कशीट वेल, इट विल बी हेल्प यू टू डू योर वर्कशीट. बाय एंड टेक केयर टिल द नेक्स्ट वीडियो ऑल्सो.